मैं अपना बम्बई से आ रहा था दिल्ली के लिए जा रहा था का टुलस करने से आर टी ओ खड़ा था आर टी ओ साहब उधर आर टी ओ के बंदे थे उधर मेरे लिए हाथ नहीं दिया मैं उधर से टूल से दो किलोमीटर आगे आ गया, गया था दो तीन किलोमीटर आर टी ओ साहब आया था एकदम बैरिगेट फेंक दे थे मेरा गाड़ी के सामने उससे मेरा टायर फट गया था बैलेंस गाड़ी का बिगड़ गया मैंने संभाल के गाड़ी रोक दिया एक साइड रोक के मैं उतरा था आर टी ओ साहब आया आर टी ओ से बोला आर टी ओ साहब ने डंडा बरसा दिए आर टी ओ के साथ बंदे थे उसने लात वाद दिया था घोसा दिया था उसने डंडा उंडा बरसा दिया उधर एक सरपंच साहब आया था उसे देखने से आर टी ओ साहब ने डंडा फेंक दिया सरपंच साहब बोला था तो आरटीओ से आपका हनीक हुए अधिकारक नहीं है पर हाथ उठाने के लिए आर टी ओ सरपंच साहब बोला इतने इतने में आर टी ओ उधर से भाग गया फिर सरपंच साहब ने फोन करा था अस्पताल के लिए थाने के लिए एम्बुलेंस आई थी एम्बुलेंस में अपना इलाज करवाने के लिए अस्पताल में गया था अस्पताल में इलाज इलाज करवा था गाड़ी का चेयर बल रहा चेयर बल देने में अपना ढाबा के पार्क पहुंच गया था ढाबा मैं पे मैंने खाना वाना खा के उधर से नाइट बहुत बैर मारा था बैर मारने से दाहोद पार कर रहा था तो दाहोद पार करते ही आर टी ओ साहब आया था करेटा में करेटा मेरा गाड़ी का आसामी लगा दिया फिर आर टी ओ की दो बलोरा और आई थी एक शिकार एक अपने बलोरा थी आर टी ओ साहब ने उसमें सोरे सत्रह बंदे थे आर टी ओ साहब उसने बोले बयान दे के जाएगा तो जब तक जाएगी नहीं तो इधर से जाने नहीं देंगे आर टी को घने जबरदस्ती बयान बल दे गया था मेरे उधर आर टी के साथ पंद्रह बीस बंदे थे उसने बोला इधर बयान बल देगा तो जाएगा नहीं थे इधर से नहीं जाने देंगे मैं आपको कंप्लेट लिखवाने के लिए आया था आर टी के खिलाफ हाँ लिखवा रहे हैं इस पर भाई सरकार के हम तो यही और दिन ऐसे आज मेरा गले हुए और दिन कोई उस्ताद उसका कोई ड्राइवर गेले ये हादसा नहीं होना चाहिए नहीं आर टी ने हजार रुपए दो हजार रुपये मांगते है उसने आर टी ने उस टाइम में पैसा भी नहीं मांगा और दिन हर चक्कर आते हैं हम हर महीना में तीन चक्कर लगते हैं अपने

તમે કોણ છો આમ છે એટલે ડ્રાઈવર ને ખુબ ખરાબ રીતના માર્યો છે આવું ઘટના નહી બન્યું છે બીજી વાર અને કાયદેસરની કાર્યવાહી થવી જોઈએ એમની ઉપર કડક પગલા ઉપરથી અમને તો ગાંધીનગર સીએમ સાહેબ ને બી કહે છે કે આવા અધિકારો ખુલ્લા પાડો બીજી વાર કોઈ આવા ડ્રાઈવર ની ના થવી જોઈએ આગાઉ ઘટના અમે ઘણી વાર જોઈ જ આવી ઘટના અવરનવર આઈટો સાહેબ રસ્તામાં ઉભા થઈને ડ્રાઈવરને હેરાન હેરાનગતિ કરતા જ હોય છે અને ખોટા ઉઘરાણી જ કરતા હોય છે છે અમે એને એને માંગ કાયદેસર ન્યાય મળવો જ જોઈએ કેમ કે એને રાત્રે રોકીને એને બી ધાક ધમકી નિવેદન બદલાવ્યા અને સમગ્ર ટીમ ને બધાને મીડિયા મિત્રો બી બદનામ કરવાની કોશિશ કરી છે આ લોકો અને અમને બી બદનામ કરવાની કોશિશ કરી છે રાવત વિદેશભાઈ વાહુભાઈ જો તમે આ વિડીયો ફેસબુક પર જોઈ રહ્યા છો તો લાઈક અને ફોલો કરો અને યુટ્યુબ પર જોઈ રહ્યા છો તો અમારી ચેનલ ને સબસ્ક્રાઈબ કરો સત્તરે ડોટ કોમ આઝાદી સમાચારોની